ये गाइस कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करता हूँ आप लोग भाई अच्छे होंगे और बढ़िया होंगे। तो भाई जैसे कि आप लोग ने कमेंट किया था क्या आउटडोर टेस्ट लाने के लिए, तो भाई हम लेके आ चुके हैं, ठीक ना। तो इसका आज हम फुल रिव्यू वीडियो कर देंगे, ठीक ना, क्योंकि इसमें आज कुछ भी नहीं होगा, बस इसमें साउंड टेस्ट ही होगा, ठीक ना। इसका फुल रिव्यू होगा, ठीक। तो भाई इसे पहले हम देख लेते हैं थोड़ा सा, क्योंकि आप लोग तो ऐसे देखे होंगे बट देख लेते हैं। ये सोनी का सिस्टम है, आप देख रहे हैं। और क्या भाई, और तो आप लोग इसका देखे ही हैं, तो नहीं है देखें तो भाई मेरा चैनल पे जाइए और दूसरा वीडियो प्ले रूम का वीडियो देख लीजिए, जो इसको रूम में टेस्ट किए थे उसका आवाज़ कैसा था एक्चुअल में, और अभी इसका आवाज़ कैसा है, ठीक। तो चलिए पहले करते हैं हम लोग। पहले इसका साउंड सुनिए कैसा है, क्योंकि ये तो आउटडोर टेस्ट है ना, तो यहाँ से आपको दिखाते हैं। भाई ये सेटअप करने में बहुत मेहनत लगा है, तो आप लोग सपोर्ट भी दिखाना, ठीक ना। तो भाई जैसे कि आप लोगों ने अभी छोटा सा म्यूजिक टेस्ट सुने, ये अभी हाफ आवाज़ पे था, ठीक ना। अभी हम पूरा फुल आवाज़ करते हैं, ठीक ना। इस पे ये पहले म्यूजिक लगाएंगे, इसके बाद बेस टेस्ट होगा, ठीक ना। तो हम आप लोग को बता देंगे कब म्यूजिक है कब बेस है, ठीक ना। पहले म्यूजिक करते हैं, इसके बाद बेस करेंगे, ठीक ना। तो चलो प्ले करते हैं। तो भाई अब फुल करते हैं, ठीक ना। तो फाइनली भाई आप लोगों ने तो म्यूजिक सुन लिया, अब चलिए बेस का मज़ा लेते हैं। तो भाई आप लोगों ने कमेंट करके बताना कि ये साउंड बार सच में सोनी का है, और बताना कि सच में भाई कितना मज़ा आया है। और ये भी आपको बताना है सबसे ज़्यादा बेस में मज़ा आया या सबसे ज़्यादा म्यूजिक में, ठीक ना। तो आप लोग को ज़रूर कमेंट करना है, ठीक। तो चलिए इसका पहले बेस सुनते हैं, ठीक। कैसा ये परफेक्ट है, म्यूजिक ये है ख़तरनाक या बेस ख़तरनाक है, ठीक। ये आप लोग को कमेंट करना है, ये आप लोग के ऊपर है, ठीक। और अपना राय ज़रूर बताना अगले से। तो चलिए पहले बेस सुनते हैं, ठीक ना। आवाज़ पूरा फुल करते हैं हम लोग।
भाई लोग, इसका आप लोग तो पूरा रिव्यू देख लिए। भाई सच बताऊँ तो ये बाजा नहीं है, भूकंप है। इतना खतरनाक आवाज़ है भाई इसका ना, आप लोग जैसे कि सुने तो भाई ये बाजा नहीं, सच में भूकंप। क्योंकि भाई अपना तो छोड़ो, पड़ोसी भी से हिल जाएगा। तो भाई आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और भाई कमेंट में ज़रूर बताना क्या अगला वीडियो आपको किस पे चाहिए, तो उसी पे हम लाएंगे। क्योंकि भाई जहाँ चाहिए आप लोग को तो छत पे इसको टेस्ट करके दिखाएंगे। पूरा आउटडोर टेस्ट रहेगा, धूम धड़ाका रहेगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय गाइस।